तो स्वागत है आपका हमारे इस नए YouTube चैनल में। तो दोस्तों, मेरा नाम है गुलशन और आपको इस चैनल पर इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड सब टाइप की वीडियोज मिलने वाली है। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन दबाना बिल्कुल न भूले ऐसी वीडियोज और देखने के लिए। हम आज बात करने वाले हैं सोल्डरिंग पेस्ट क्या होता है, ये यूज कैसे होता है। अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स फील्ड से है या इलेक्ट्रिकल फील्ड से है तो आपको ये सब जानना जरूरी है कि ये सब कितने टाइप के होते हैं, इनका यूज कहाँ होता है। तो अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो वीडियो में लास्ट तक बने रहे। इस वीडियो में आपको सोल्डरिंग पेस्ट से जुड़ी सारी जानकारी मिलेगी। सोल्डरिंग पेस्ट होता क्या है? Soldering paste is a material which is used to make permanence joint between PCB and SMD components। इस वीडियो में हम बात करेंगे सोल्डर पेस्ट के बारे में। ये बहुत ही ज़्यादा यूज होता है SMD कंपोनेंट्स को PCB पर लगाने के लिए और निकालने के लिए। ये देखने में कुछ ऐसा होते हैं। इसको PCB पर लगाया जाता है जहां उसके पैड होते हैं PCB पर, फिर उस पर उस मटेरियल और पैड को ध्यान रखते हुए कंपोनेंट्स को रख के हिट दिया जाता है। ये हिट कंपोनेंट्स के डाटाशीट को अच्छे से पढ़ के कंपोनेंट का मैक्सिमम एंड मिनिमम टेम्परेचर को ध्यान रख के हिट देना चाहिए ताकि कंपोनेंट खराब न हो। इसके दो टाइप होते हैं, जैसा आप जानते होंगे, लेडेड और लेड फ्री। ये दो टाइप के पैकेजेस में अवेलेबल है, एक ड्रम टाइप और दूसरा सीरीज टाइप। सीरीज टाइप पेस्ट का फायदा ये होता है कि इसमें का पेस्ट बस सीरिंज के मुंह के साइड से एयर के कांटेक्ट में होता है और ड्रम टाइप को हमें पूरा खोलना पड़ता है, जिसको वजह से वो पूरा एयर के कांटेक्ट में होता है। ये पेस्ट बहुत सेंसिटिव होता है, टेम्परेचर सेंसिटिव होता है। इसको ठंडी जगह पर रखा जाता है ताकि इसको खराब होने से बचाया जा सके। इसको कंपनी में फ्रिज में रखा जाता है 0 से 10 डिग्री टेम्परेचर के रेंज में, और शिपिंग करते टाइम इसे आइस क्यूब में रखा जाता है ताकि इसके टेम्परेचर को मैनेज रखा जा सके। ये FIFO फॉर्म में फ्रिज में रखा जाता है, मतलब फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। आपने सुना होगा टाइप 3, टाइप 4, टाइप 5 का सोल्डर पेस्ट। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब होता है कि जो सोल्डर पेस्ट में पार्टिकल्स होते हैं, जो उनका साइज होता है उसमें डिफरेंस। टाइप 3 सोल्डर का मॉलिक्यूल्स 25 से 45 माइक्रोन होता है, टाइप 4 का साइज 20 से 38 माइक्रोन होता है और टाइप 5 का साइज 15 से 25 माइक्रोन होता है। नॉर्मली हम टाइप 4 और टाइप 5 उसे करते हैं। टाइप 5 बहुत छोटे पिच वाले PCB पर यूज करते हैं, जैसे मोबाइल इंडस्ट्री। ये महंगा होने की वजह से इसका यूज बस छोटे पिच वाले PCB पर यूज होता है। चलिए अब बात करते हैं सोल्डर पेस्ट का उसे करते टाइम क्या ध्यान रखना चाहिए। पहला, जब आप उसको फ्रिज से बाहर निकलते हैं तो उसको रूम टेम्परेचर पर आने का वेट करना चाहिए। इसको फोर्सफुली रूम टेम्परेचर पर नहीं लाना चाहिए, से 8 घंटे वेट करना चाहिए। दूसरा, अगर सोल्डर पेस्ट का डब्बा एक बार खुल गया तो उसको विदिन 2 वीक में ख़त्म करना होता है, वरना वो खराब हो जाता है। इसको यूज करने के लिए रूम टेम्परेचर पर आने के बाद अच्छे से मिक्स करना होता है, क्योंकि स्टोर होने की वजह से उसका फ्लक्स ऊपर आ जाता है और पार्टिकल्स नीचे बैठ जाते हैं। इसको ज़्यादा अवॉइड करना चाहिए कि ये ऑक्सीजन के संपर्क में न आए ज़्यादा टाइम तक, वरना ये खराब हो सकता है। इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में। धन्यवाद।